देखिए अभी इसका शॉकर यहाँ पे चेंज हो गया है। अभी टेक्नीशियन अभी ग्रीस लगा रहा है। देखिए तभी ग्रीस इसको लगाए थे। देखिए ग्रीस इसमें लग गया है, चारों में शॉकर चेंज हो गया है। पुराना वाला देख सकते हैं, यहाँ पे 2 है, 2 इधर है पुराना वाला शॉकर, ठीक है। और अभी इसका पीछे भी लाते हैं और उसको लगाते हैं। पीछे भी अब लगाएगा ना? देखिए अभी इसका पीछे भी है ये वाला, अभी हम लोग इसको लगाते हैं, ठीक। आओ पीछे करो, पीछे लगा, ऐसे करो, उठाओ आओ पूरा। ठीक है ना? हाँ ठीक है। ये टूटा हुआ तोड़े नहीं, वो दूसरा जगह पे लगेगा, लग जाएगा। पाइप नीचे वाला पहले जोड़ दे। लगा दिया सेंसर वाला? सेंसर वाला लग गया। मैट नीचे मैं पूरा लगा रहा हूँ। मोटर वाला लगा दो।